तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। तो आज गाइस हम लोग बारिश में फुटबॉल खेलने वाले हैं और बारिश भी स्टार्ट हो चुका है। चलिए आप बारिश का मजा लीजिए और फुटबॉल का भी मजा लीजिए। गाइस और मैच हम लोग का खत्म हो चुका है और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।